લિંબાયતથી ડિંડોલીને છોડતા રેલ્વે પાસ બ્રિજનું કેન્દ્રીય જળશક્તિ મંત્રી સી આર હસ્તે લોકાર્પણ કરાયું હતું સુરતમાં બનેલા ગુજરાતના સૌથી લાંબા કેન્દ્રીય જળશક્તિ મંત્રી હસ્તે લોકાર્પણ કરવામાં આવ્યું હતું લિંબાયત ડિંડોલી રેલવે અંડરપાસનું નિર્માણ ત્રેપન કરોડ રૂપિયાના ખર્ચે કરવામાં આવ્યું છે અંડરપાસમાંથી પસાર થતા વાહન ચાલકોને ગરમી અને ધૂળમાંથી રાહત મળશે તો રેલવે અંડરપાસ બ્રિજના લોકાર્પણ સમયે मंत्रियों धारासभ्यो अधिकारियों सहित ना वो मोटी संख्या में हाजिर में आज एक अंडर पास ब्रिज का लोकार्पण हुआ है इसकी विशेषता है कि पूरे राज्य में ये सबसे लंबा और ब्रिज है और ये अद्यतन और ब्रिज के अंदर बीच में कहीं भी अगर ऑक्सीजन की कमी भी आती है तो उसके लिए विशेष व्यवस्था हाईटेक व्यवस्था भी की गई है तो जिसके कारण अंदर भी ऑक्सीजन का प्रवाह चलता रहेगा जैसे सूरत शहर में सबसे लंबा रूट बी का है उसी तरह ये 500 मीटर लंबा ये अंडर ब्रिज यहाँ पर बना है लोगों को दो तीन किलोमीटर घूम के जाना पड़ता था या आना पड़ता था आज उनका उनको आज ये ब्रिज से बहुत बड़ा फायदा भी होगा उनका समय भी बचेगा उनको इतना लंबा जाने की आवश्यकता भी नहीं होगी बहुत सालों की जो डिमांड आज पूरी हो रही है इसके लिए मैं सूरज शहर के मेयर उनके पदाधिकारी कमिश्नर और उनके अधिकारी कर्मचारी और इस विस्तार के धारासभ्य सब उन सबको बहुत बहुत अभिनंदन देता हूँ कि उन्होंने इस ब्रिज का आयोजन किया और पूर्ण भी किया है सूरज शहर के लिए उनके मुगज में जो अलग अलग विशेषता है इसके अंदर एक नई विशेषता आज उसमें जुड़ी है मैं सभी सूरतवासियों को भी बहुत बहुत अभिनंदन देता हूँ